इस आदमी ने एक अनोखा होटल बुक किया जहां आपको एक डॉगी के साथ रहना पड़ता। जब उसने दरवाजा खोला तो एक छोटू डॉगी वहां बैठा था, तो उसे लगा कि ये कोई टेढ़ी है, लेकिन अचानक डॉगी सीधे उसकी तरफ चला आया। अगले दिन उसने अपनी सारी मीटिंग्स कैंसिल कर दी और पूरे दिन होटल में ही रहा ताकि वो डॉगी के साथ खेल पाए। वो लुका छुपी खेलने लगे और पहली बारी में डॉगी ने उसे आसानी से ढूंढ निकाला, मगर जब डॉगी देख नहीं रहा था तब आदमी बगल वाले दरवाजे के पीछे चला गया और जैसे ही डॉगी मुड़ा तो आदमी ने उसे अचानक धप्पा दे दिया। लेकिन हैरानी की बात थी कि इस वीडियो को किसी ने लाइक